वेलकम टू दीप कार केयर। दीप कार केयर में आपका स्वागत है। तो आज हमारे पास गाड़ी आई है i10 ग्रैंड डीजल वेरिएंट। तो प्रॉब्लम ये है, गाड़ी की जो साउंड है थोड़ा बिगड़ गया है। तो देखिए, सुनने में थोड़ा अजीब सा साउंड लग रहा है। तो साउंड सुनिए। टाइमिंग चेन लग रही है, पर फिर भी हम इसको एक बार क्लियर कर देते हैं। हम फिर भी इसको एक बार क्लियर करेंगे। पिस्टन की आवाज़ तो नहीं है कहीं पर। ऐसा माना जाता है कि ऐसी आवाज़ कभी कभी अंदर से भी आ जाती है। तो हम पहले एक बार अच्छे से क्लियर करेंगे, चेन की आवाज़ है या पिस्टन की आवाज़ है या कोई और साउंड है। तो अब शॉप में जाकर देखते हैं। इसका जो ऑयल पैन है हमने रिमूव कर लिया है। तो यहाँ से देखें कोई गड़बड़ तो नहीं है नीचे। तो इसका बेगन चेक करेंगे। सभी इसके सभी जो बेगन हैं वो सभी चेक करेंगे बैलेंसर खोल करके। आइडल बेरिंग जरा चेक करना इसके। ये भी आवाज़ कर रहा है नीचे वाला। दो आइडल बेरिंग जो है आवाज़ कर रहे हैं इसके, वो भी चेंज करने पड़ेंगे। खोलते जरा इंजेक्टर खोल के। तो ये है फर्स्ट सिलेंडर, सेकंड सिलेंडर का लास्ट में। तो एक और रह गया फर्स्ट वाला। तो हाँ, हो गई। इंजेक्टर आ गया बाहर इसका, एक नंबर का। कि कंडीशन दिखाओ जरा इसकी। तो ये सेकंड सिलेंडर है। आगे बार हाँ, तो ये सेकंड वाला, ये थर्ड सिलेंडर का इंजेक्टर है। टैप्ड कवर सबसे पहले ओपन करो इसका। तो अंदर का जो हाल है वो इतना बुरा नहीं है। अंदर से इंजन साफ, बिल्कुल साफ है। ऑयल पंप रिमूव करो इसका पहले। हाँ, नीचे से। हाँ, नीचे चला जाऊँगा, नहीं ऊपर ही आएगा।
हमारी टाइमिंग चेन ओपन हो चुकी है, सामने आ गई है। तो देखेंगे इसकी प्ले, जो देखिए तो कितनी ढीली हो चुकी है टाइमिंग चेन। अभी एडजस्टर वैसे लगा हुआ है साथ में, हमने कोई भी चीज़ रिमूव नहीं करी है इसकी, उसके बावजूद भी इतनी टाइमिंग चेन ढीली हो चुकी है। और केम शाफ्ट जरा चेक करना जरा इसकी, इसमें भी देखो कितनी प्ले है। और आगे वाली केम ये भी कितनी कटी हुई है। इसका वैक्यूम पंप उतार के देखते हैं, इसमें भी प्ले थोड़ी बहुत जरूर होगी। इसमें तो ये कितनी फ्री घूम रही देखें। और तो केम शाफ्ट भी इसकी चेंज करनी पड़ेगी। तो हाल ही में हमने सेकंड हैंड केम शाफ्ट परचेज़ किए हैं। तो ये देखिए इनकी कंडीशन। तो बिल्कुल ओके कंडीशन की केम शाफ्ट है। ये पुराने वाली केम शाफ्ट है। ये देखिए कितनी कटी हुई है, इसलिए हम इसको चेंज कर रहे हैं। दोनों केम शाफ्ट का सेट लिया हमने। ये देखिए, तो इधर है दूसरी वाली केम शाफ्ट, और कैप भी साथ ही में लिए हैं इसके। इसको हटा दो यहाँ से। तो हमने इसका चेन सेट भी नया परचेज़ किया है। ये चेन सेट और दोनों चेन, दोनों टाइमिंग गियर और चेन गाइड, ये सभी चेन गाइड है। और टाइमिंग गियर और एडजस्टर और सील भी साथ में है। ये पूरा का पूरा सेट हम नया नया डालेंगे। तो हमने नई केम शाफ्ट अब फिट कर दी है, तो इसकी प्ले चेक करेंगे पहले। लाइट मारो जरा ऊपर, देखना बिल्कुल भी प्ले नहीं है। तो घुमा के देखते हैं, पहले हाथ से घुमा के देखते हैं इसको। अभी HLA फिट नहीं किए हैं, और थोड़ी पहले वाली केम शाफ्ट से थोड़ी सी अलग सी घूम रही है, थोड़ी भारी है उससे। दूसरी वाली केम ऐसे ही फ्री में चल रही थी, और इसमें प्ले बिल्कुल नहीं है। देखने वाली बात ये है। तो नया केम शाफ्ट अब फाइनल फिटिंग इसकी स्टार्ट का हो चुकी है। तो ये है इंटेक की केम शाफ्ट। इंटेक केम शाफ्ट सर, अच्छे से ऑयल लगा दीजिए। लुब्रिकेशन अच्छा होना चाहिए इसका।
इसके सभी कैप नंबर बाय नंबर पर लगाओ। पुराने कैप लगाए, पुराने जो साथी में के नए कैप लगाए लेके आए हैं वही लगाए जा रहे हैं। तो हमने इसका चेन सेट फिट कर दिया है। तो पूरे चेन गाइड लगाकर, चेन एडजस्टर लगाकर इसको कंप्लीट कर दिया है। और अब इसकी नेक्स्ट फिटिंग हो गई है ऑयल पंप प्लेट और टैपेट कवर और चैम्बर। इसकी टाइमिंग प्लेट अब तैयार करके इसको फिट किया जाएगा। तो ऑयल पंप फिटिंग स्टार्ट हो गई है। इसके दोनों एडजस्टर और ये बड़ा चेंज करने हैं, दोनों चेंज करेंगे इसके। तो लगा दो अच्छे से 3 बॉन्ड। अब चैम्बर की तैयारी है। तो टैपेट कवर हमारा तैयार है, करो फिट इसको। आराम से आराम से। तो एयर निकालने के लिए इंजेक्टर अब तैयार है। यहाँ पे लगे केम शॉट पोजीशन सेंसर। इसका जो एयर निकालने का प्रोसेस है कुछ ऐसा है। डेल्फी में इसके जो कपलर हैं वो खोल के रखने हैं। तो इसकी जरा सेल्फ लगाएगा। अब डीजल तीनों पाइपों में आ चुका है। तो इसकी ब्लीडिंग एक एक करके करेंगे। लगाओ जरा सेल्फ। बस बस बस। तीनों इंजेक्टरों की एयर निकल चुकी है। अब एक और सेल्फ लगाएंगे ताकि इंजेक्टर में प्रेशर बन जाए थोड़ा सा। अब बारी बारी इंजेक्टर के कपलर लगाकर फिर स्टार्ट करेंगे इसको। अगर हम कपलर पहले लगाते तो शायद जो इंजेक्टर चौक हो जाते, कोई इशू बन। तो गाड़ी हम स्टार्ट करेंगे। तो इग्निशन इसकी आ चुकी है। इसका आरपीएम थोड़ा बढ़ा करके रखना है, ऐसे। ऐसे आरपीएम थोड़ा बढ़ा के रखना है, फिर आरपीएम को धीरे धीरे डाउन करना है। अब इसको नॉर्मल पोजीशन पर लेके आना है इसको। अब इसको नॉर्मल पोजीशन पर धीरे धीरे छोड़ देंगे। तो ये देखिए
इंजन हमारा अब टिक चुका है। तो हमारे इंजन की साउंड देखिए आप। एयर फिल्टर अभी खुला है, वो भी फिटिंग कर रही है। आपको फिट करके बताएंगे कि इंजन का साउंड कैसा है। फाइनली हमने इस गाड़ी का इंजन बिल्कुल कंप्लीट कर लिया है, एयर फिल्टर लगा लिया है। तो साउंड देखिए कितना अच्छा हो गया है। हमने बड़ी मेहनत से इस इंजन का काम किया है। और इसी तरह हमारी वीडियो को लाइक कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आपके लिए और भी नई नई वीडियो लेके आएंगे। तब तक गुड बाय।